टू माय अनदर गेम प्ले वीडियो। आज हम खेलने जा रहे हैं यूरोपियन लग्जरी कार ड्राइव और वहाँ पे DMNK लिखा है। क्या यार, क्या शोरूम का नाम DMNK। ओ भाई, गाड़ी हम लोग को देखो और बस इसकी जो फीचर पे बहुत रियलिस्टिक मेरे को लग रहा है। गाड़ी देखो, हमको फेरारी मिली है फुल सनरूफ टाइप में। गाइस ये देखो, ये क्या जा रहा है बार बार। ये देखो कितनी मस्त नियॉन लाइट्स लगी हैं। तो फटाफट से ड्राइव में डालते हैं। एक ये जगह अच्छी, यहाँ पर जगह बदल सकते हैं हम लोग को। कहाँ चलाएंगे भाई? ये कोई बंगला है हमारे, ये क्या मल्टीप्लेयर करते हैं। प्लेयर का नाम बदल देते हैं, कहते हैं ऋषभ। ओके, गलती RISHABH। चलो ऋषभ हो गया, लॉगिन कर देते हैं। अच्छा, उनको ये भी करना होगा, ज्वाइन रैंडम रूम। भाई मैं यही टिपूंगा, रैंडम रूम मतलब हम लोग को किसी रूम के अंदर मिलेंगे। लेकिन गाइस गाड़ी बहुत अच्छी लगी मेरे को, देखो जरा इतनी तगड़ी है। ओ लोडिंग हो गया। ओ मतलब यहाँ पर सेटिंग का पॉइंट है, कंट्रोल सेटिंग। हाँ कंट्रोल, अच्छा यहाँ पे हम लोग बदल सकते हैं। थैंक यू। तो फटाफट से गाड़ी स्टार्ट करते हैं। ओ भाई, अभी आपने आवाज़ सुना इसका? ओ भाई, इतना तगड़ा साउंड, वो भी इसका। पहले हम लोग मैप खोलते हैं। भाई मैप कहाँ? अच्छा ये रहा मैप। हम लोग यहाँ पे कहाँ पे हैं? अभी हम लोग इस जगह पे हैं। अभी हमको यहाँ पे बहुत सारे बंदे गए, फिर मेरे को एक बंदे का लोकेशन देखो भाई। ओ नहीं, इसमें हम लोग कहाँ पे हैं? अच्छा इधर देखो, एकदम साइड में हमारी लोकेशन दिखा रही है। अपने फ्रेंड्स के पास चलते हैं। हमारी गाड़ी यहाँ पे है। एक काम करते, गाड़ी को टर्न करते। एक बंदा वहाँ पे फंसा हुआ है, शायद मेरे को पता चल रही है। जिधर मैं जा रहा हूँ उस तरफ मैप देखो जरा, उसी तरफ में एक बंदा। भाई मैं सुपर कार को लेकर ऑफ-रोडिंग एरिया पे आ गया। मैं एकदम पास क्लोज आ चुका। नहीं भाई, मेरी गाड़ी नीचे आ गई। मैं पोस्टर मार रहा हूँ ऐसे ही। अब मैं उसके पास पहुँचने वाला हूँ। इतनी अंधेरा क्यों गया? अच्छा रात होने वाली है। मैं पीछे भी लाइट क्लोज पहुंच चुका हूँ। नहीं भाई, मेरी गाड़ी अटक गई। चढ़ा के लाया हूँ। नहीं ये कौन सी ब्रिज है? नहीं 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 भाई, अभी तो लड़ती फिर गाड़ी। चल चल क्यों नहीं? जब बंद हो गई। ओ भाई, क्या यहाँ पे कौन सी गैस होती है भाई? नहीं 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 नहीं, पानी पानी। मैं पानी में भाई, मैं कहाँ ले जा रहा हूँ? कोई दिख भी तो नहीं रहा। चलते भाई, चलो।
गाइस मैंने ये ड्रिफ्ट मोड देखा था, ये रहा ड्रिफ्ट मोड। इससे क्या होगा? इससे ड्रिफ्ट लगेगी अपनी गाड़ी की, बहुत तगड़ी वाली। देख सकते हैं लग नहीं रहा। अच्छा मैं ग्राफिक्स भाई देखो क्या मैंने इसका फ्लोरिंग पूरा। 3 2 1 लेकिन मैं भी गेम में कुछ होता नहीं है। ये ये कौन सी जगह आ गया मैं? आज गाइस कंट्रोल बेकार मेरे। रुको रुको आगे मेरे को दिख रहा है। शोरूम ही है ना वो तो गैराज। अच्छा गैराज शोरूम नहीं है। अब इसको इस जगह पे मारते भाई। गेट हम लोग यहाँ तक पहुँचे नहीं, गेट खुल गया। अभी आया ना मजा। अंदर क्या है भाई? भैया हम लोग सो सकते हैं भाई। मैं जा रहा हूँ अपने घर। गेट खोलो, गेट खोलो भाई। इन लोग नहीं घर की लोकेशन। अच्छा गाइस अभी मेरे को यहाँ पे यार इसकी अपना घर यहाँ सीधा जब से मैं इसको ड्रिफ्ट मोड में डाला हूँ ड्रिफ्ट मारे जा रही। कोई नहीं चलते हैं। बोलने जा रहा था उधर खंबे में ठुकती है तो आगे फिर इधर वाले खंबे। अरे फिर मोड़ डालो। ड्रिफ्ट मोड भाई अपना ड्रोन मेरे को दिख रहा है। ड्राइविंग मोड डालो। आपका भाई प्रो है भाई। ये मोबाइल मेरे को यहाँ बना हुआ दिख रहा है। ये क्या है? अच्छा इधर से हम लोग गाड़ी के पार्ट्स खोल सकते हैं। वो पहले क्यों नहीं बताया? ऐसे ले जाता मैं तो आगे टिक्की हो गई ना। ये पीछे का है गिलास। ओके और ये क्या है? अच्छा इधर से हम बंद कर सकते भाई। मैं ऐसे ही फालतू में अपना ऑयल वेस्ट कर रहा था। हम लोग इसका फोटो भी देखो। और ये ड्रोन भाई इस गेम में ड्रोन है, पहले क्यों नहीं बताया? इधर एक मीटर आ रहा है। मुझे जितना ऊपर ले जा रहा हूँ उसका रेड हो जा रहा है। भाई ड्रोन भी है इस गेम में। सही है यार। और क्या कहेगा इस मोबाइल में हमारे भाई ये इसमें फायर सेटिंग है।
वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।